entrepreneurs. This is Namrata Thakkar. I'm founder of Entrepreneur Excel. So we help the business to be system and process dependent and not people dependent. So I'm associated with Liberation Coaches, and I'm so happy to be here because so many entrepreneurs from all different areas, from operations, from HR to research and development, and so much of learning happening here. And I was blessed that I had an opportunity to speak on entrepreneurship mindset. So about We Women's Organization, I've been following Chaitali's work for quite a long time now. The way she brings everyone together, her mindset of collaboration, always smiling, helping people. I really love the way Chaitali connects the dot. Thank you, Chaitali, for giving us this platform. We are always there with you. Cheers. Tell me one thing. Now, what is today's event about? Today's event? Yeah. Today's event, there are lots of different aspects of entrepreneurship which is covered. It's include of CSR projects, it's include about the stock market, it's include about the psychology, panel discussion. So there's so much learning happening. It's like a bouquet of flowers. You pick up what you want. It's just going on since I'm there. But I'm very excited to see my own guru, Latesh sir, who is going to come by 8 o'clock. I just spoke to him. So that's why I'm waiting and I'm not going. So I'm waiting for Sujata Mehta's Navras, which we all need in life. So Latesh sir has been one of my mentors and I've been constantly following him. So he's going to talk on Navrasa. So that's a very big excitement for me. Thank you. Thank you. Thank you. Please introduce yourself. Hi, I'm Purnima Datta Toprani. I produce TV ads, corporate films, corporate training films. We've also recently co-produced a Hindi Bollywood feature film called Call for Fun. Right now, here, I'm following my passion and I am going to do stand-up comedy. We Sick Kaise Connection, how did you connect with We? Actually, I was part of the plantation drive in Lokhandwala, Andheri. And वहाँ से मुझे पता चला that we was involved in the plantation drive, and that's how I tapped into and spoke to Chaitani, and I got to know about this conference, this entrepreneurs conference, and I think. What do you feel about this we? So how it is going to help other women and everyone in society? It's fabulous. So many people, so many ideas, people are all interacting, men, women. There's so many things that we don't know and such interesting concepts that people are working in and as entrepreneurs and making money out of all these ventures. So for me, it's really an eye-opener. And I come here as a comedian and I get a lot of fodder from every place, from different kinds of personalities, from all kinds of people, so I enjoy every event. कोई एक आध नमूना छोटा सा? जैसे कि यहाँ पे जो लोग जिस तरह से बात कर रहे हैं, अलग-अलग तरह के characters, कोई बोल रहा है fashion ऐसा होना चाहिए, somebody is telling you this is the money talk, you know, so you can make out, you know, the kind of the businessmen, the male mentality, और उनका कितना dry personality होता है, so boring, and the colorful women. कितने रंगीन हैं, they talk about fashion, they talk about colors, it's all different, it's सब अलग-अलग characters are always exciting, interesting. But I think you forget about Vijay Mallya, he was also a businessman, but वो हमेशा बड़े style में रहता था. Yeah, अभी भी style में, he has not given up the fight, and that is also amazing, ना कि इतने मुश्किल हालात में भी वो इतने style से जी रहे हैं, London में दिखाई देते हैं when there's a match, and he's so open about it. I think that's great. Thanks. Thank you so much. आप एक मशहूर शख्सियत हैं फिल्म इंडस्ट्री की. आप आज यहाँ वी के इस इवेंट पे आप क्या कर रही हैं? वी से आपका कैसे कनेक्शन हुआ? मैं इनकी जो ऑर्गेनाइजर है चैताली, उनको मैं जानती हूँ. मेरा उनके साथ कुछ महीनों पहले कांटेक्ट हुआ है. एंड नाउडेज बहुत प्रोग्रेस हो रहा है, औरतें सब प्रोग्रेस कर रही हैं, और चैताली ने ऑर्गेनाइज किया तो उसने मुझे रिक्वेस्ट किया कि आप हमारे इवेंट में आके परफॉर्म करोगे. तो मैंने कहा ठीक है. तो मेरा जो एक शो है सुजाता रंग रंगीली नाम का, वन वुमन शो, उसका एक पार्ट विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, अप्लाइज टू एवरीबॉडी इन एवरी फील्ड, एवरी एरियाज़.
that is called Nine Rasas. So I'm going to perform also, and I want to support women as well. इनका ये दो साल से ये चल रहा है WEE का, हर साल हर बार इनके मेंबर्स बढ़ते ही जा रहे हैं, तो ये आपको कितना लगता है, कितना हद तक महिलाओं के लिए, जो उद्यमी महिलाएं हैं, मतलब जो अपने व्यवसाय कर रही हैं, उनके लिए कितना लाभदायक रहा है? उनके लिए तो लाभदायक है ही, ईच एंड एवरी वुमन इज गोइंग टू बी बेनिफिटेड, सबके लिए ये तो फायदा है. और वेन सो मेनी पीपल मीट अंडर वन रूफ, एक छत के नीचे जब इतने सारे लोग, औरत हो या मर्द हो, जब मिलते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, नेटवर्किंग करते हैं, तो सबका बिजनेस बढ़ता है और इंटेंशन भी वही होता है. बहुत लाभदायक है, दिस इज वेरी बेनिफिशियल. थैंक यू. आपके सामने हम यहाँ चैतन्य चटर्जी के साथ खड़े हैं, WEE के ऑर्गेनाइजर. चैतन्य, आप दो साल से मैं देख रहा हूँ लगातार आपके साथ हर इवेंट पर, अभी तक तो डेढ़ साल से, लेकिन शुरुआत हुआ है आपको दो साल हुए, लेकिन जितने भी इवेंट्स मैंने देखे हैं आपके, उसमें महिलाएं ही महिलाएं होती थी. पहली बार प्रथम बार आपने आदमियों को रिक्रूट किया, क्या रीजन? देयर इज अ रीजन, क्योंकि आज हमने लॉन्च, अभी ऐसा है कि महिलाओं के बहुत सारे ग्रुप्स हैं, ओके, हमारा तो भी वुमेन एंटरप्रेन्योर्स एनक्लेव है ही, लेकिन बहुत सारे महिलाओं के ग्रुप्स बने हैं. इस बार हमने सोचा कि व्हाई डोंट वी गिव प्लेटफॉर्म टू मेन ऑल्सो, तो आज हमने लॉन्च किया है एनक्लेव फॉर बिजनेस मैन, सो दैट मैन ऑल्सो गेट द प्लेटफॉर्म फॉर प्रमोटिंग देमसेल्फ, प्रमोटिंग देयर बिजनेस. एंड ऑब्वियसली वी आर गिविंग प्लेटफॉर्म, जैसे ही हम जिस तरह से वुमेन लोगों के लिए करें, वी वॉन्ट टू डू फॉर मैन एज वेल. एक टीनेजर लड़का भी देखा मैंने 14 साल का, उसके पीछे क्या हिस्ट्री थी, क्या रीज़न था? उसका ऐसा है, ही हैज़ अ ड्रीम, वो बच्चा ऐसा है कि उसने, वो राइफल शूटर है, ओके, और उसका ऐसा है कि वो बेसिकली इस कॉज के लिए खड़ा है. वो राइफल शूटर है, गांव एक दो गांव में गया था राइफल शूटिंग के कॉम्पिटिशन के लिए, वहाँ पर उसने देखा कुछ बच्चे हैं जिनके पास राइफल शूटिंग की ट्रेनिंग के भी पैसे नहीं हैं, तो उनके पेरेंट्स जो है, वो काफ़ी लोग जो गांव फार्मर्स है, उन लोगों से वो प्लांट्स खरीदता है, और उसके बाद जो पॉटर्स है उनसे पेंटिंग करवाता है, वो पूरा ऑर्गेनाइज करते, वो बेचता है, जो पैसा मिलता है वो उन लोगों को देता है. वेरी गुड. इस तरह से वो कॉस्ट के. अभी ये बताइए, आपका ये लगभग दो साल पूरा हो गया, आपके पास हर बार सदस्य बढ़ते, इस समय कितनी आपकी पावर है? 1800 प्लस हो गया है. जैसे हमने 10th मार्च 2018 में लॉन्च किया था, सिर्फ 25 लोग थे, और अभी हम 1800 प्लस, 6 सिटीज़, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, नागपुर, पुणे और बैंगलोर. ये इसका ये आइडिया आपके दिमाग में कहाँ से आया, महिलाओं को एकत्र करने का? एकत्र करने का आइडिया ऐसा है कि हम लोग हमेशा सब लोगों का ये रहता है कि मतलब महिला एक दूसरे को हेल्प नहीं करती है, बिचिंग करती है, लेकिन ये हमारा मोटो, वी का मोटो है वी ग्रो टुगेदर, और हमारे ग्रुप में ऐसे मेंबर्स हैं जो सब लोग एक दूसरे को हेल्प करते हैं प्रमोट करने के लिए, एक दूसरे को हेल्प करते हैं बिजनेस को आगे लेके जाने के लिए, एक दूसरे को हर चीज़ में हेल्प करते हैं बेसिकली. तो मेरा इसलिए ये आया था कि जब मैंने जब शुरू किया था अपना बिजनेस, मैंने भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस किए, चैलेंजेस फेस किए, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरी तरफ बहुत सारी दूसरी महिलाएं भी होगी जो जिन ऑफकोर्स हर लेडी एक सेबेटिकल टाइम के बाद आती है, मैंने भी जॉब किए है उसके बाद ब्रेक लिया, मोस्टली 90% लेडीज ये करते हैं, लेकिन उसके बाद जो चैलेंज आते हैं वो बहुत टफ है. और जब मैंने शुरू किया अपना बिजनेस, तो मुझे लगा कि इसी तरह मेरी तरह भी दूसरे लोग भी हैं जिनको भी, दूसरे वही महिलाएं हैं जिनको यही प्रॉब्लम्स होती होगी, तो मैंने सोचा लेट मी मेक अ प्लेटफॉर्म, तो हम सब मिलके ग्रो करें. सो इस यही हमारा. चलिए आखिरी सवाल है, अगर कोई नया महिला हो चाहे पुरुष हो जो इसमें साथ में जुड़ा, उससे क्या प्रक्रिया करनी पड़ती है? कुछ नहीं, सिंपल है, मैं अभी आपको नंबर दे देती हूँ, 9867210670. आप लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं shreom.scs@gmail.com. श्रियोम कम्युनिकेशन एंड सोल्यूशन, जो मेरा कंपनी जो बैकिंग सपोर्ट देता है बी और ई फोर बी एम के लिए, बेसिकली इवेंट्स, मीडिया, PR, प्रमोशन, सब कुछ, राइट फ्रॉम इंफॉर्मेशन ऑफ द कंपनी, मेकिंग द वेबसाइट, GST सबमिशंस, एवरीथिंग इज सपोर्टेड बाय श्रियोम कम्युनिकेशन एंड सोल्यूशन. So you can contact me whenever, anytime. I am 24 hours, 7 days available. Thank you. बधाई हो. थैंक यू. अच्छा, ठीक है, पहले तो राजेश जी, सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन हमारे ऑडियंस को करेंगे. हाय, आई एम राजेश मानिक सरकार. आई हेड ह्यूमन रिसोर्सेज फॉर वन ऑफ द बिजनेस ऑफ डेलॉयट इन इंडिया. इट्स अ प्लेजर टू बी विद ऑल ऑफ यू टुडे. हाउ डिड यू गेट जॉइन विद वी के साथ कैसे आपके ताल्लुकात हुए? आई थिंक इन टुडेज
times, women play a very important role in the growth and economy of the country and the world. And we as a foundation or as an organization is primarily focused on women entrepreneurs. It's focusing on entrepreneurs who are women and who have made a big difference to the surroundings around them. So I think it's a pleasure and a privilege to be associate with such an organization, and also to sort of learn from them, inspire them, and be with them as they journey. I think they are winners, so it's always good to be with winners. Rajeshji, we have been watching this WEE with Chaitali since last 2 years. Previously it was only party a group which was having only women's. Now from this today's event, there are men also involved in it. How do you feel about it? Actually, there was always a focus on diversity, and diversity always meant women. However, today the focus has changed from diversity to inclusion. And today women doesn't want to be separated. Women are looking to be included. And when women are looking to be included, the inclusion for them means men also being part of that journey together. So whether it is conversations, whether it is conferences, whether it is events, women are looking at participation from both men and women so that both perspectives can come in. It's not about equality, it's about equity. And that's why I think it's a great move for men also to be here and bring in their lens and their point of view. Thank you, sir. Thank you so much. It's been a pleasure. Thank you. Thank you. Excuse me. हमारे साथ है विक्रम जी, इस होटल विट्स के चेयरमैन. हम इसे जानते हैं कि विक्रम जी, ये शायद इनका वी का सेकंड इवेंट आपके यहाँ हो रहा है. आप कैसे जुड़े इनके साथ? ये चैताली जी बहुत ही डायनामिक है और कुछ ना कुछ करते रहते हैं लोगों के लिए, एंटरप्रेन्योर्स के लिए, वुमेन्स के लिए. तो हम बहुत गर्व है कि हम सेकेंड इवेंट के लिए इनके साथ जुड़े हैं. ये इनके पीछे इनको आपको क्या चीज़ ज़्यादा प्रोत्साहित लगा? मतलब कि वीमेंस तो बहुत सारी बिजनेस वुमेंस हैं, बिजनेस मैंस हैं, इनके अंदर क्या खास बात आपको नजर आई और यहाँ पर आपने क्या पिछली बार देखा नोटिस किया जो कि आप इनके साथ जुड़ने में मजबूर हो गए? नहीं, जिस तरह से ये लोगों को प्रोत्साहित करते हैं, जिस तरह से लोगों को आगे आने का प्रोत्साहन करके इनको आगे लेके जाते हैं और ना कि आगे लेके जाके इनको जो गाइडेंस देते हैं, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है. क्योंकि लोगों को एक स्टार्टर चाहिए, जैसे गाड़ी को स्टार्टर की ज़रूरत है इंजन को चलाने के लिए, वैसे लोगों को एक स्टार्टर की ज़रूरत है और वो स्टार्टर का काम एक बार कर दिया तो चीज़ें अपने आप चलती हैं. आपका सहयोग इनसे इनको कहाँ तक है इनके साथ? हमारा पूरा सहयोग है. हमें बहुत गर्व है कि विक्स के तौर पर हम उनके साथ जुड़े हुए हैं, तो हमें बहुत गर्व है. थैंक यू सर. थैंक यू. फोटो निकालो.